तो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आज हम आए हैं मनाली के इस ब्लॉग में। आपको वो नाम दिखा सोलंग। आपको ये नाम दिखा रहे हैं। तो इस ब्लॉग में हेलो सर आपने वो क्या बताया था, कितने में, कैसे वो बताया था आपने? क्या क्या वो दर्शन करने के लिए जब घोड़े में नहीं जाना तो तब क्या बोलना मैंने।